कॉन्सोनेंट्स होते हैं इसमें एंड 5 वॉवल्स होते हैं। कौन से वॉवल्स? ए ई आई ओ यू। हमने अपने पहले की प्रीवियस वीडियोस में ए ई एंड आई ये 3 वॉवल्स पढ़ लिए हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो वीडियो जरूर देखिए। आई के बाद में हमारा नेक्स्ट वॉवल है ओ। ओ, जैसा कि ओ को हम क्या बोलते हैं, ओ की फोनिक साउंड क्या होती है? ओ। तो ओ को हमें ओ ही पढ़ना है। यहाँ मैंने वर्ड्स लिखे हैं 3 लेटर्स के, 1 2 एंड 3 लेटर्स के वर्ड्स लिखे हैं। ओ हमारा वॉवल है एंड जी एंड डी हमारा कॉन्सोनेंट्स है, जैसे हमने पहले भी पढ़ी है ये चीज। ओ इज वॉवल एंड जी एंड डी आर कॉन्सोनेंट्स। जी ओ डी, जी की साउंड ग, ओ की साउंड ओ एंड डी की साउंड ड। जी ओ डी, ग ओ ड, गॉड, ग ओ ड, गॉड। डी ओ जी, ड ओ ग, डॉग, डी ओ जी, डॉग। एफ ओ जी, फ ओ ग, फॉग, एफ ओ जी, फॉग। डी ओ टी, ड ओ ट, डॉग, डी ओ टी, डॉग। जी ओ टी, ग ओ ट, गॉड, जी ओ टी, गॉड। एल ओ टी, ल ओ ट, लॉट, एल ओ टी, लॉट। पी ओ टी, प ओ ट, पॉट, पी ओ टी, पॉट। वेरी गुड। एम ओ एम, एम ओ एम, म ओ म, मॉम, म ओ म, मॉम, एम ओ एम, मॉम। एच ओ टी, ह ओ ट, हॉट, एच ओ टी, हॉट। एन ओ टी, न ओ ट, नॉट, एन ओ टी, नॉट। जे ओ बी, जे ओ बी, ज ओ ब, ज ओ ब, जॉब, जे ओ बी, जॉब। नेक्स्ट इज बी ओ एक्स। हमने पहले भी पढ़ा है। एक्स की